हमारे इस YouTube चैनल के सेगमेंट फास्ट न्यूज में आप तमाम का इस्तकबाल है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कमेंटों में बहुत ज्यादा खबरें। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज की ताजा तरीन खबरें। हैदराबाद में गरज और चमक के साथ धुआंधार बारिश। शहर हैदराबाद के कई इलाकों में गरज और चमक के साथ धुआंधार बारिश का सिलसिला शुरू हो गया। बारिश की वजह से सड़कों पर पानी जमा हो गया और बास मुकामात पर ट्रैफिक की आमद और रफ्त में भी रुकावट की इत्तलात मिली हैं। वाज़ेह है कि मगरबी वुस्ता खलीज बंगाल में हवा के कम दबाव के इलाके के ज़ेर असर तेलंगाना के कई अजला में हफ्ते की सुबह से बारिश का सिलसिला जारी है। आदिलाबाद, मंचिर्याल, कुमरमभीम, आसिफाबाद, निजामाबाद, करीमनगर, खम्मम और भद्राद्री कोत्तागुड़म में शदीद बारिश हुई। महकमे मौसमियात ने पहले ही कहा था कि हफ्ते को अजला में शदीद बारिश का इम्कान है। इस दौरान महकमे मौसमियात ने आंध्र प्रदेश और तेलंगाना समेत बास रियासतों में आज जबरदस्त बारिश की पेशकाशी की है। महकमे मौसमियात की जानिब से जारी करदा वेदर बुलेटिन में बताया गया कि रियासत उड़ीसा में येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। तेलंगाना के साथ साथ आंध्र प्रदेश, केरला में भी बारिश का इम्कान है। तेलंगाना में मजीद 2 दिन तक मौसलाधार बारिश की वार्निंग। तेलंगाना में अगले 2 दिनों के दौरान मौसलाधार बारिश की पेशकाशी की गई है। महकमे मौसमियात के मुताबिक कल और परसों जबरदस्त बारिश का इम्कान है। इस असना में आज दोपहर से ही हैदराबाद के अलावा रियासत के कई अजला में जबरदस्त बारिश हो रही है। बारिश के दौरान हैदराबाद में वही पुराना मंजर देखा गया। जगह जगह सड़कों पर बारिश का पानी जमा देखा गया, जिसकी वजह से ट्रैफिक जाम हो गई और गाड़ी सवारों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। बारिश के असर से मौसम सर्द हो गया। इस दौरान तेलंगाना के नागार्जुना सागर प्रोजेक्ट से पानी छोड़ा गया। तेलंगाना के जिले नलगुंडा के नागार्जुना सागर में पानी के शदीद बहाव के बाद महकमे आबपाशी के ओहदेदारों ने इसके 10 दरवाजे 5 फीट तक खोलते हुए 81,000 क्यूसेक पानी को निचले इलाकों में छोड़ा। हैदराबाद में मिनी नुमाइश। हैदराबाद के नामपल्ली नुमाइश ग्राउंड में मिनी नुमाइश का आगाज हुआ। ऑल इंडिया इंडस्ट्रियल एग्जीबिशन सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम 20 रोजा नुमाइश का एहतमाम किया गया है। ये नुमाइश 31 अक्टूबर तक जारी रहेगी और नुमाइश के औकात सहपहर 4 बजे से रात 10:30 बजे तक हैं। यहाँ 300 स्टॉल्स कायम किए गए हैं और दाखिला फीस 25 रुपये रखी गई है। मास्क ना लगाने वालों को यहाँ दाखिल होने की इजाजत नहीं रहेगी। जगत्याल में रोडी शेटर का बेदर्दी से कत्ल। जगत्याल शहर में एक रोडी शेटर का बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। तफसीलात के मुताबिक जगत्याल के बीट बाजार इलाके में वाक़ एक फास्ट फूड सेंटर में नामालूम अफराद ने शेखर नामी रोडी शेटर का चाकू से हमला करते हुए कत्ल कर दिया। बताया जाता है कि शेखर पेशे से सेंटरिंग का काम करता था। इत्तलात के मुताबिक हनुमानवाड़ा के रहने वाले 35 साल रोडी शेटर शेखर को शराब पिलाने के बाद इसका मोहलिक हथियारों से हमला करके कत्ल कर दिया गया। फूड सेंटर में दावत के बाद यह कार्रवाई अंजाम दी गई। मालूम हुआ है कि साबिक में इस पर किसी ने जानलेवा हमला किया था। शुबा किया जाता है कि कत्ल की वजह आपसी मुखासिमत हो सकती है। पुलिस इस पूरे मामले की छानबीन कर रही है। पुलिस ने मौके वारदात पर पहुंचकर नाश को पोस्टमार्टम के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया और खातिलों की शनाख्त के लिए सरगर्म हो गई। हैदराबाद में पेट्रोल फी लीटर 109 रुपये हो गया। शहर हैदराबाद में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में एक मरतबा फिर इजाफा हो गया है। 1 लीटर पेट्रोल पर 36 पैसे का इजाफा हुआ, जबकि डीजल पर 39 पैसे का इजाफा दर्ज किया गया है, जिसके बाद तेलंगाना के दारुल हुकूमत हैदराबाद में पेट्रोल की कीमत 109 रुपये 73 पैसे तक पहुंच गई है, जबकि डीजल की कीमत 102 रुपये 80 पैसे तक जा पहुंची है। रोज बरोज पेट्रोलियम अशिया की कीमतों में इजाफे पर आम आदमी ने तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि इस इजाफे ने उनकी कमर तोड़कर रख दी है। नलगुंडा में रैतू बंधु चेक स्कैम बेनकाब 23 अफराद गिरफ्तार। नलगुंडा जिले के 5 मंडलों में पुलिस ने 23 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है, जिन पर इल्जाम है कि उन्होंने गैर कानूनी तौर पर रैतू बंधु स्कीम के 545 चेक से रकम हासिल कर ली, जो 61,50,460 रुपये थी। कहा गया कि इन गिरफ्तार शुदगान में 2 डिप्टी तहसीलदार, 4 विलेज रेवेन्यू ऑफिसर्स, 4 विलेज रेवेन्यू असिस्टेंट्स, 1 बैंक ओहदेदार और 12 दरमियानी आदमी शामिल हैं। उन्होंने गरमपुड़ी, गुड्डीपल्ली, नामपल्ली, चिंदापल्ली और चिंदूर मंडल्स में ये धोखाधड़ी की थी। इन पर इल्जाम है कि उन्होंने रैतू बंधु स्कीम के जरिए बाज़ अफराद को दिए गए चेक से खुद रकम हासिल कर ली, क्योंकि इन अफराद ने किसी वजह से चेक्स हासिल नहीं किए थे। उन्होंने लाखों रुपए हड़प कर लिए। इमरजेंसी दवाएं 45 किलोमीटर तक मुंतकिल करने ड्रोन तैयार। अक्टूबर के आखिर तक 100 किलोमीटर फासला तय करने वाला ड्रोन तैयार होगा, टी वर्क्स का दावा। रियासती हुकूमत की जानिब से दूर दराज जंगलाती इलाके और दरियाओं के किनारे इमरजेंसी दवाएं और वैक्सीन की मुंतकिली के लिए ड्रोन की खिदमत से इस्तेफादा किया गया। दिन ब दिन इसके दौड़ने की सलाहियत यानी रेंज में इजाफा हो रहा है। इब्तिदा में तजुर्बाती तौर पर जिले वखाराबाद में 500 मीटर तक दवाओं की मुंतकिली के लिए इसका इस्तेमाल किया गया। टी वर्क्स की जानिब से तैयार करदा बगैर पायलट की फिजाई गाड़ी की कारकर्दगी में जबरदस्त इजाफा हो रहा है। पहले 500 मीटर के फासले पर अद्वियात मुंतकिल की गई, इसके बाद 2 किलोमीटर और 5 किलोमीटर और इसके बाद 20 से 25 किलोमीटर और 33 किलोमीटर तक इमरजेंसी अद्वियात मुंतकिल की गई। हाल ही में 33 मिनट के दौरान 45 किलोमीटर फासले तक सफर करने वाला एयरबोर्न मेडिकल ट्रांसपोर्ट यानी AMRT 25 हाइब्रिड ड्रोन तैयार किया गया है। जुमेरात को इसका तजुर्बा कामयाब रहा और जुमे से खिदमत फराहम करने के लिए पूरी तरह तैयार है। वज़ीर तालीम ने बाटा संग्राम में आरजी फ्रूट मार्केट का इफ्तिताह किया। वज़ीर तालीम सबीता इंदिरा रेड्डी ने बाटा संग्राम लॉजिस्टिक्स पार्क में आरजी फ्रूट मार्केट का इफ्तिताह किया। आज से मार्केट में फलों के फरोख्त का आगाज हो गया। गड्डिया नारम के फ्रूट मार्केट को आरजी तौर पर बाटा संग्राम मुंतकिल किया गया। उन्होंने इफ्तिताह के बाद मार्केट में फलों का जायजा लिया, फल फरोख्त करने वालों और खरीदने वालों से तबादला ख्याल किया। हुकूमत की जानिब से तमाम सहूलतें फराहम करने का तयक़्क़ुन दिया।
चार मीनार के पास कुत्तों की मौजूदगी से लोग खौफजदा। कुत्तों के खतरे की वजह से सयाह और शहरी फुटपाथ पर चलने से खौफजदा। शहर में कुत्तों के मसले पर काबू पाने के लिए जरूरी इकदाम करने से मुताल्लिक ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के दावों पर शहरियों ने तनकीद की है। तशवीशनाक तौर पर यह मसला तारीखी चार मीनार के करीब खतरनाक हो गया है, जहां लोग कुत्तों के हमलों के खतरे की वजह से फुटपाथ पर चलने से खौफजदा हैं। चार मीनार के पास रहने वाले और सयाह भी इस इलाके में बड़ी तादाद में कुत्तों की मौजूदगी से खौफजदा हो रहे हैं। समाजी कारकुन मोहम्मद अहमद ने कहा कि गुज़िश्ता चंद दिन से ये देखा जा रहा है कि कुत्तों का एक गौल कम से कम 1 दर्जन कुत्ते चार मीनार के करीब और इसके तरफ घूम रहे हैं, जिसकी वजह से लोग डर रहे हैं। कुत्ते बच्चों का पीछा कर रहे हैं और उनके लिए खतरनाक बन गए हैं। बस स्टैंड्स में ज्यादा कीमतें वसूल करने वाले स्टॉल मालिकीन को जुर्माने। डिपो मैनेजर से शिकायत करने अवाम से अपील। बस स्टैंड्स में कायम स्टॉल्स में मुकर्ररा कीमतों से ज्यादा कीमत वसूल करने वालों के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी गई है। आरटीसी के मैनेजिंग डायरेक्टर सज्जनान ने अपने ट्विटर पैगाम में यह बात बताई। उन्होंने कहा कि कई मरतबा वार्निंग देने के बावजूद बस स्टैंड्स में शॉप मालिकीन की जानिब से अशिया की कीमतें MRP से ज्यादा वसूल की जा रही हैं। सोशल मीडिया के जरिए इस सिलसिले में मौसूल हुई शिकायतों के बाद ऐसे शॉप मालिकीन को जुर्माने आयद किए जा रहे हैं। उन्होंने मुसाफिरीन से ख्वाहिश की है कि वो इसकी रोकथाम के लिए डिपो मैनेजर से शिकायत करें। मुस्तकबिल में हैदराबाद एयरपोर्ट से कौमी और बैनुल-अक़वामी हवाई सफर में तोसी। टाटा सन की एयर इंडिया की खरीदी के बाद बड़े पैमाने पर तब्दीलियां मुमकिन। टाटा सन की जानिब से एयर इंडिया की खरीदारी से मुल्क में बड़े पैमाने पर तब्दीलियां वाक़ होंगी। GMR हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड का कहना है कि इस इक़दाम से ये इदारा माली तौर पर मजबूत होगा और साथ ही हवाई जहाज सर्विस में मज़ीद बेहतरी पैदा होगी। साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि टाटा सन के इस इक़दाम से मुस्तकबिल में हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से कौमी और बैनुल-अक़वामी सतह पर खिदमत में तोसी का बेहतरीन मौका फराहम होगा। हालिया दिनों में एयर इंडिया ने हैदराबाद से 2 नॉन स्टॉप एयर सर्विसेज का बैनुल-अक़वामी सतह पर आगाज किया, जिनमें एक हैदराबाद तक शिकागो और एक हैदराबाद तक लंदन शामिल है। IT और फार्मास्यूटिकल शोबों की हैदराबाद में तवसी से हैदराबाद तक अमेरिका, लंदन और दीगर यूरोपीय ममालिक मुसाफिरीन की तादाद में इजाफा हुआ है। इन हालात को देखते हुए एयर इंडिया की जानिब से मज़ीद रास्त बैनुल-अक़वामी परवाज़ों के आगाज़ के इम्कान ज़ाहिर किए जा रहे हैं। निजामाबाद के परगट के पास सड़क हादसा, आदिलाबाद जिले की खातून हलाक। आदिलाबाद निजामाबाद जिले के परगट के करीब एक कार डिवाइडर से टकरा गई, जिसके नतीजे में एक खातून हलाक हो गई। तफसीलात के मुताबिक आदिलाबाद जिले के एचोड़ा से ताल्लुक रखने वाले आमिर अली फॉर्चूनर कार में हैदराबाद आ रहे थे कि उनकी कार परगट के पास डिवाइडर से टकरा गई। इस हादसे में अस्मा नामी खातून मौके पर ही दम तोड़ दी। हादसे में आमिर अली जख्मी हो गए। मज़ीद तफसीलात मालूम नहीं हो सकी। मुकर्ररा परवाज़ों से आने वाले गैर मुल्की सयाहों को हुकूमत हिंद ने दी दाखिले की इजाज़त। हुकूमत हिंद ने मुकर्ररा परवाज़ों से आने वाले गैर मुल्की सयाहों को मुल्क में दाखिले की इजाज़त दे दी है। मरकज़ी वज़ारत दाखिला ने इस महीने की 15 तारीख से उन गैर मुल्कियों को ताज़ा सयाहती वीज़ा देना शुरू कर दिया है जो मुकर्ररा परवाज़ों से भारत आ रहे हैं। वज़ारत ने एक बयान में कहा कि इन गैर मुल्की सयाहों और इन्हें भारत लाने वाली कंपनियों नीस दीगर मुतल्लिक़ा फ़रीक़ों को परवाज़ उतरने की जगह पर सेहत की वज़ारत की तरफ से जारी कोविड-19 से बचाव के तमाम ज़ाब्तों पर अमल करना होगा। कांग्रेस पार्टी की मैं फुल टाइम सदर हूं, पार्टी कायदीन पर सोनिया गांधी की नाराजगी। कांग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग के दौरान सोनिया गांधी ने कहा कि मैं कांग्रेस पार्टी की फुल टाइम सदर हूं। सोनिया गांधी की सदारत में वर्किंग कमेटी का इजलास दिल्ली में AICC के दफ्तर में जारी है। इजलास में सोनिया गांधी ने पार्टी के 23 कायदीन पर शदीद नाराजगी जाहिर की है, जो पार्टी के अंदरूनी मसाइल को मीडिया में पेश कर रहे हैं। इन कायदीन को सोनिया गांधी ने खबरदार किया है। उन्होंने कहा कि वो किसी भी मसले से निपटने के लिए तैयार हैं। सोनिया ने कहा कि अगर पार्टी में नज़्म व ज़ब्त हो तो पार्टी जिंदा रह सकती है। सोनिया ने तजवीज़ दी कि आइंदा इंतखाबात में तमाम कायदीन मिलकर काम करेंगे। उन्होंने कहा कि वो उबूरी सदर नहीं है जैसा कि सबने सोचा था, और वो मुकम्मल तौर पर पार्टी सदर हैं। दबाव बनाया गया तो दोबारा बन सकता हूं सदर, राहुल गांधी ने कहा। कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी ने हफ्ते को पार्टी के आला फोरम कांग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग में कहा कि अगर पार्टी इन पर दोबारा सदर का ओहदा संभालने के लिए दबाव डालती है तो वो जिम्मेदारी लेने पर गौर कर सकते हैं। पार्टी से राय ने मालूमात दी। लखनऊ में टमाटर 80 से पार, प्याज 60 रुपए किलो तक पहुंचा। टमाटर और प्याज की कीमतें मजीद बढ़ गई हैं। टमाटर 10 रुपए फी किलो के इजाफे के साथ 80 रुपए फी किलो से तजावुज कर गया। साथ ही प्याज की कीमत 60 रुपए फी किलो तक जा पहुंची। जुमे को भी सब्जियों की कीमत में कोई कमी नहीं आई। ताजिर कह रहे हैं कि अब एक हफ्ते के लिए कीमत इन निर्खों के आसपास होने वाली है, जब तक गैर सूबे से आने वाली सप्लाई में इजाफा ना हो। जशपुर हादसे में हलाक अफराद को 50 लाख रुपए मुआवजा देने का किया गया ऐलान। छत्तीसगढ़ के वजीर आला भूपेश बघेल ने विजयदशमी के दिन जशपुर जिले के मथुगल गांव इलाके में जुलूस पर गाड़ी चढ़ जाने के हादसे में जान गंवाने वाले शख्स गोरा अग्रवाल के कुंबे को 50 लाख रुपए मुआवजा देने का ऐलान किया। हादसे के फौरन बाद कार्रवाई करते हुए पुलिस ने दोनों मुलजिमीन को गिरफ्तार कर लिया था। बाजार है कि पुदगुल गांव इलाके में विजयदशमी के दिन दोपहर तकरीबन 1 बजे भगत दुर्गा विसर्जन करने सड़क पर जश्न मनाते हुए चल रहे थे, तभी एक तेज रफ्तार गाड़ी के ड्राइवर ने गाड़ी भक्तों पर चढ़ा दी। इस वाक़े में गोरा अग्रवाल की मौत हो गई, जबकि कई दिगर जख्मी हो गए। इस ताल्लुक से फौरी कार्रवाई करते हुए 2 मुलजिमीन को गिरफ्तार कर लिया गया था। दोनों गांजा स्मगलर बताए जा रहे हैं।
अयोध्या में 17 अक्टूबर से आरएसएस ट्रेनिंग क्लासेस शुरू। आरएसएस की 5 रोजा ऑल इंडिया फिजिकल ट्रेनिंग क्लासेस 17 अक्टूबर से अयोध्या के कारसेवकपुरम में शुरू हो रही है। संघ के सरबराह मोहन भागवत भी इस ट्रेनिंग क्लासेस में हिस्सा लेंगे। इस ट्रेनिंग क्लासेस में मुल्क के मुख्तलिफ रियासतों से आरएसएस के कई आला ओहदेदारान शरीक होंगे। सावरकर की हुब्बुल वतनी पर सवाल उठाने पर इन्हें दुख और तकलीफ होती है, अमित शाह ने कहा। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि वीर सावरकर की हुब्बुल वतनी पर सवाल उठाने पर उन्हें दुख और तकलीफ होती है। ऐसी शख्सियत जो मुल्क की आज़ादी के लिए 2 मरतबा जेल गई और अंग्रेजों के जुल्म का शिकार हुई, इनकी हुब्बुल वतनी पर सवाल करने वालों को शर्मानी चाहिए। वजीर दाखिला अमित शाह ने अंडमान और निकोबार जज़ायर का दौरा कर रहे हैं। इस मौके पर वो वहाँ कई तरक्याती मनसूबों का संग बुनियाद रखेंगे। अमित शाह ने अपने 3 रोज़ा दौरे के पहले दिन जुमे को पोर्ट ब्लियर में वाक़े नेशनल मेमोरियल सेलुलर जेल का दौरा किया। खिराज अक़ीदत पेश करने शोहदा के स्तूप पर फूलों की चादर चढ़ाई गई। उन्होंने वीर सावरकर को अंग्रेजों के ज़ेर हिरासत रखे गए सेल का दौरा किया और खिराज अक़ीदत पेश की। बात आज़ा मरकजी वज़ीर अमित शाह ने आज़ादी का अमृत महोत्सव तक़रीब में शिरकत की। कांग्रेस सदर का इंतखाब आइंदा साल माह अगस्त और सितंबर के बीच होगा। कांग्रेस वर्किंग कमेटी के अहम इजलास के बाद यह बात वाज़ेह हो गई कि अगले साल 21 अगस्त और 20 सितंबर के दरमियान कांग्रेस के नए सदर का इंतखाब होगा। कांग्रेस रहनुमा के सी वेणुगोपाल ने इंतखाबात का पूरा शेड्यूल बताते हुए कहा कि कांग्रेस सदर का इंतखाब आइंदा साल अगस्त और सितंबर के दरमियान हो जाएगा। उन्होंने कहा कि CWC का मुकम्मल इजलास अगले साल सितंबर या अक्टूबर में होने का इम्कान है। फिल्मी दुनिया की मशहूर ड्रीम गर्ल हेमा मालिनी, बॉलीवुड अदाकारा और रक्कासा हेमा मालिनी आज 73 साल की हो गई। वो न सिर्फ बॉलीवुड की मशहूर अदाकारा हैं बल्कि डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, कोरियोग्राफर के साथ साथ एक सियासतदान भी हैं। उन्होंने तकरीबन 5 दहाइयों के अपने कैरियर में कई सुपरहिट फिल्मों में काम किया है। बॉलीवुड की मशहूर अदाकारा हेमा मालिनी 16 अक्टूबर 1948 को तमिलनाडु के शहर मंदाकिनी में पैदा हुई। उनकी मां जया चक्रवर्ती फिल्मसाज थी। हेमा ने अपनी इब्तदाई तालीम चेन्नई से मुकम्मल की। घर में फिल्मी माहौल होने से हेमा का झुकाव भी फिल्मों की जानिब हो गया। उन्होंने अपनी फिल्मी कैरियर का आगाज 1965 में एक तेलुगु फिल्म से किया। 1968 में बॉलीवुड की फिल्म सपनों का सौदागर उनकी शोहरत का बाइस बना। हेमा मालिनी फिल्मी दुनिया में ड्रीम गर्ल के नाम से मशहूर हैं। कोरोना का टीका लेने वाले बैरून मुमालिक के शहरियों को अमेरिका में दाखिले की इजाजत। अमेरिका ने कोरोना वायरस का टीका लेने वाले बैरून मुमालिक के शहरियों को मुल्क में दाखिल होने की इजाजत देने का फैसला किया है। व्हाइट हाउस के जराये ने बताया कि कोरोना वायरस के वबा के पेश नजर अमेरिका में बैरून मुमालिक के शहरियों के दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई थी, लेकिन जो बाइडेन हुकूमत ने कोरोना के 2 खुराक लेने वालों को मुल्क में दाखिल होने की इजाजत देने का फैसला किया है। इस फैसले पर 8 नवंबर से अमल आवरी होगी। हरमैन शरीफैन में सोशल डिस्टेंसिंग इतवार से बर्खास्त। हुकूमत सऊदी अरब ने हरमैन शरीफैन, मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में इतवार 17 अक्टूबर से कोविड-19 कवायद के तहत आयद करदा समाजी फासलों को बर्खास्त कर देने का फैसला किया है। चुनांचे हरमैन शरीफैन में मुकम्मल गुंजाइश के मुताबिक मुसल्लियान और आज़मीन इकराम को दाखिले की इजाज़त रहेगी। सल्तनत में खुले मुकामात पर इतवार से मास्क लगाने की ज़रूरत भी नहीं होगी। कंधार बम धमाकों में हलाक होने वालों की तादाद बढ़कर 63 हो गई। अफगानिस्तान के कंधार शहर में एक शिया मस्जिद में हुए मोहलिक बम धमाकों में मरने वालों की तादाद बढ़कर 63 हो गई। मुकामी अस्पताल के एक जराये ने हफ्ते को यह मालूमात दी है। जराये के मुताबिक हमले में जख्मी होने वालों की तादाद 83 है। कंधार में जुमे को 3 खुदकुश हमलावरों ने एक मस्जिद पर मोहलिक धमाके किए, जबकि चौथे हमलावर ने नमाज अदा कर रहे लोगों पर फायरिंग की। दहशतगर्द गिरोह इस्लामिक स्टेट ने मुबैना तौर पर इस हमले की जिम्मेदारी कबूल की है। ISI के सरबराह की तकारूरी पर पाकिस्तान हुकूमत और फौज में फंसा पेंच, खतरे में वजीर आजम इमरान की कुर्सी। पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद के दरमियान ISI के नए सरबराह की तकारूरी पर इख्तलाफ सामने आए हैं। पाक फौज ने गुज़िश्ता हफ्ते 6 अक्टूबर को ऐलान करते हुए लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम को इंटेलिजेंस एजेंसी इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस का नया सरबराह मुकर्रर किया था। हालांकि वजीर आजम इमरान खान के दफ्तर यानी PMO ने अंजुम की तकारूरी का नोटिफिकेशन जारी नहीं किया, जिसके बाद से हुकूमत और फौज के दरमियान तनाज़ा होने की बात तो हो रही है। अगर यह मामला आगे बढ़ता है तो पाकिस्तान में एक बड़ा आईनी बहरान पैदा हो सकता है और इमरान खान की कुर्सी खतरे में आ सकती है। बरतानिया के रुकन पार्लियामेंट डेविड एमिस की चाकू से हमले में मौत, पुलिस ने दहशतगर्द हमला करार दिया। बरतानिया में कंजर्वेटिव पार्टी के रुकन पार्लियामेंट डेविड एमिस का इंतहाई बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। जुमा के रोज इन पर एक नौजवान ने चाकू से हमला किया था। वो इस हमले में शदीद जख्मी हो गए थे और हॉस्पिटल में दौरान इलाज जख्मों से जाम बन ना हो सके। रुकन पार्लियामेंट पर मशरकी इंग्लैंड में एक चर्च के सामने दोपहर के वक्त हमला किया गया, जब वो हल्के के अवाम के साथ एक इजलास मुनक्किद करने पहुंचे थे। भीड़ में एक नौजवान ने रुकन पार्लियामेंट डेविड एमिस पर चाकू से दीवानावार हमला किया और मौके से फरार हो गया। वाक़े की इत्तला मिलने पर हुक्काम ने फौरी तौर पर एक एयर एम्बुलेंस को जाए वक़ूफ़ पर रवाना किया। डेविड एमिस को इलाज के लिए करीबी हॉस्पिटल पहुंचाया गया, लेकिन वो जख्मों से ताब ना ला सके क्योंकि उनके जिस्म से बहुत ज्यादा खून बह चुका था। पुलिस ने वाक़े में नौजवान को गिरफ्तार किया है, जिसका ताल्लुक सोमालिया से बताया गया। एम्स के कत्ल को बरतानी पुलिस ने दहशतगर्दी की कार्रवाई करार दिया।
एप्पल ने चीनी हुकूमत के मुतालबे पर तमाम पुरानी ऐप्स हटा दी। चीन में मुसलमानों की मुक़द्दस किताब कुरान अब इंटरनेट के जरिए मोबाइल फ़ोन ऐप्स पर दस्तयाब नहीं होंगी। बीजिंग हुकूमत के मुतालबे पर कई कंपनियों ने अपने प्लेटफॉर्म से कुरान और बाइबल जैसी मजहबी किताबें हटा दी हैं। पाकिस्तान डेटा मैनेजमेंट सर्विस नामी कंपनी ने इत्तला दी है कि इसकी ऐप कुरान मजीद अब चीन में दस्तयाब नहीं है। कंपनी के मुताबिक वो मुतल्लिका चीनी अथॉरिटी की जानिब से मज़ीद मालूमात की फराहमी और वजाहत की मुंतज़िर हैं। कराची में कायम इस कंपनी की ऐप कुरान मजीद को आलमी सतह पर तकरीबन 40 मिलियन सारिफिन इस्तेमाल करते हैं, जबकि चीन में इसके सारिफिन की तादाद लगभग 1 मिलियन है। कंपनी के सीनियर ओहदेदार हसन शफीक अहमद के बकौल वो चीनी हुक्काम के साथ राब्ते में हैं ताकि कागजी कार्रवाई मुकम्मल करके इस ऐप की दस्तयाबी बहाल कराई जा सके। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करते हुए इसके बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी ही ताज़ा तरीन खबरों का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे।